क्या आप जानते हैं कि ब्लैक होल्स कैसे बनते हैं और उनका रहस्यमय स्वरूप क्या है? ब्लैक होल्स अंतरिक्ष में ऐसे बौद्धिक शक्ति के उत्सर्जन स्थान होते हैं जिनकी गुरुत्वाकर्षण शक्ति इतनी अधिक होती है कि वहां का कुछ भी प्रकाश या किसी वस्तु को भी बाहर नहीं निकलने देती। ये अद्भुत ग्रह अंतरिक्ष में गति को भी बदल सकते हैं और दूरस्थ तारों की दिशा को भी बदल सकते हैं। ब्लैक होल्स अद्भुत अंतरिक्ष के रहस्यों में से एक हैं जो हमारे ब्रह्मांड को अद्वितीय और रहस्यमय बनाते हैं। अगर आप इस तरह के ज्ञान में रुचि रखते हैं तो हमारे साथ बने रहें।